तो हाय गाइस, हेलो, नमस्कार, सभी का स्वागत है इस चैनल पर। और मैं आ चुका हूं दोस्तों एक नया वीडियो के साथ। दोस्तों हमसे बहुत सारे लोग, एक दो नहीं बहुत सारे लोग पूछते हैं कि भाई क्या एक 100% विजिबली इम्पेयर्ड जिसको कुछ भी नहीं दिखाई देता वो भी क्या टॉकबैक को ऑफ करके अपने फ़ोन को चला सकता है, या फिर जो है कि टॉकबैक को ऑफ करके अपने फ़ोन में किसी भी चीज़ को ओपन कर सकता है। और भी बहुत सारी चीज़ें पूछ रहे थे। तो दोस्तों हमने सोचा कि क्यों ना इस पर एक वीडियो बना करके पर्टिकुलर हम दिखा दें, एक प्रैक्टिकल करके, कि आखिर जो 100% ब्लाइंड है, जिसको कि मतलब लाइट वाइट कुछ भी नहीं दिखता, अंदर से कुछ भी नहीं दिखता, मान लो 100%, वो भी टॉकबैक ऑफ करके क्या मोबाइल चला सकता है और कितने काम कर सकता है। आखिर आखिर ये सच है या ये गलत बात है। लोग ऐसे ही फेंकते हैं कि भाई मैं 100% विजुअली इम्पेयर्ड हूँ फिर भी मैं चला सकता हूँ, या फिर मैं भी चलाता हूँ तो मैं क्या गलत कहता हूँ, या फिर ऐसा सच में पॉसिबल है। यकीन ही नहीं लोग कर पाते। तो आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है और नॉलेजेबल है, इसलिए आज रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप ब्लाइंड हैं तो इस वीडियो को शेयर करिएगा इतना ताकि सबको पता चल जाए कि हम टॉकबैक ऑफ करके ही दिखा सकते हैं दूसरों को अपनी इस कलाकारी को, और टॉकबैक ऑफ करके कितना अच्छे तरीके से मोबाइल को चलाते हैं। दोस्तों बहुत लोगों को लगता है कि नहीं नहीं हम टॉकबैक के सहारे चलाते हैं, बहुत लोग टॉकबैक के सहारे रहते हैं यार, स्वाइप करके चलाते हैं एकदम एक एक सेकेंड एक एक चीज़, टॉकबैक की वॉल्यूम को एकदम हाई करते हैं, एक्सेसिबिलिटी 100% रखते हैं। चलिए ठीक है भाई, अच्छी बात है। लेकिन अगर कहीं आपको टॉकबैक शांत जगह चाहिए, या फिर कोई साइटेड व्यक्ति है बोल रहा है कि क्या बोल रहा है तुम्हारा टॉकबैक, या फिर सीक्रेट चीज़ें सर्च करनी है आपको, तो भाई टॉकबैक बोलेगा तो कहेगा कि अरे ये क्या सुन रहा है तू वीडियो में, तो भैया यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाता है। तो हम टॉकबैक को ऑफ करके क्यों ना चलाना सीखे, ताकि लोगों को हम दिखा दें और अपना काम भी बना लें, एक तीर से कई निशाने लग जाए। तो स्टार्ट करते हैं इस मज़ेदार और इन्फॉर्मेटिव वीडियो को। इससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बहुत मेहनत के साथ हमने बनाया है और मैंने प्रैक्टिकली आपको टॉकबैक ऑफ करके अपने फ़ोन को पूरी तरीके से चलाया है, और कितना काम हम कर लेते हैं टॉकबैक ऑफ करके ये भी बताया है, और आपको एक खास ट्रिक भी दी है। ध्यान से पूरा वीडियो सुनिए, थोड़ा लंबा जरूर होगा बिल्कुल, लेकिन बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होगा। ओके चलिए, हमने आपको एक ट्रिक भी बताई है जिसको अगर आप फॉलो करते हैं तो विद गारंटी मैं लिख करके देता हूँ कि कितने भी आप विजुअली इम्पेयर्ड होंगे, आप भले ही बड़ा सा लाइट एक होगा आपके सामने उसको भी नहीं देख पाते होंगे, बिल्कुल भी कोई रंग नहीं दिखता, कोई फर्क नहीं पड़ता, सब कुछ खत्म एकदम, किसी चीज़ को नहीं लेना, लेकिन आप टॉकबैक ऑफ करके फ़ोन चुटकी बजा के चला सकते हो। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देर किए। ओके तो चलिए दोस्तों, कैसे होगा ये सब आखिर। तो चलिए, अभी हमारे फ़ोन में फ़िलहाल टॉकबैक ऑन है, देख सकते हैं आप। System UI home back button. देख रहे हैं System launcher 18 unread from folder. देखिए बहुत सारी चीज़ें हैं यार, आप लोग किसी चीज़ को फाइंड करना चाहते हैं तो भी नहीं फाइंड कर पाते, लेकिन मैं एक ही बार में हाथ रख देता हूँ कहीं पर भी। प्ले स्टोर पर मैंने हाथ रख दिया, ये देखिए 18 unread from फोल्डर। मुझे यूट्यूब खोलना है तो यूट्यूब पर हाथ में रखूंगा, अगर मुझे गूगल खोलना है तो गूगल पर हाथ रखूंगा, मुझे सिक्योरिटी खोलना है तो सिक्योरिटी पर याद रखूंगा। एक ही बार में कैसे कर लेता हूँ। ओके बहुत सारी चीज़ें हैं, तो विजुअल इम्पेयर्ड सब कुछ कर लेते हैं। टॉकबैक के सारे ही हमें नई जिंदगी जिन्हें यार टॉकबैक ही एकदम सहारा करेगा और हमारा शॉर्टकट ही सहारा रहेगा, नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है। तो चलिए, अब बहुत बड़ा जादू करने वाले हैं, बहुत बड़ा कांड करने वाले हैं। ओके पेज 2 में आ चुके हैं। अब हम टॉकबैक को ऑफ करते हैं, ब्राइटनेस हमारा 0 पे है, बिल्कुल ही लो पे वैसे भी, और हम स्क्रीन दूर कर लेते हैं, आँखों को ऐसे भी। चलिए वैसे तो नहीं हम देख रहे हैं, लेकिन आँखों को फिर से स्क्रीन फिर भी हम दूर कर ले रहे हैं। और आपको अगर पता नहीं चलेगा, आप वैसे आप ध्यान दीजिएगा, बट पता नहीं चलेगा तो किसी साइटेड व्यक्ति को भी आप अपने पास में रख लीजिएगा कि आपको टॉकबैक ऑफ है और वाकई में हम जो चीज़ कह रहे हैं वो खोल रहे हैं या नहीं। वैसे ध्यान से सुनेंगे आप तो सुनाई देगा आपको। ओके बंद करते हैं टॉकबैक को। ओके और एक साउंड है सोनिक विजन का, उसको भी हम बंद करते हैं। ओके बहुत लोग कहेंगे कि साउंड के सहारे तुमने कुछ काम किया, लेकिन उसको भी हम बंद कर देते हैं। उसके बाद क्या होगा ये देखने वाला बात होगा, है ना मज़ेदार। चलिए देख लेते हैं। एक ही बार में सोनिक विजन ओपन किया हमने ओके मोर ऑप्शन पर भी एक ही बार में। ओके बंद कर दिया ऑटोमेटिकली। देखिए साउंड नहीं है ना। अब मैं करने वाला हूँ टॉकबैक को ऑफ। अरे डर लग रहा है। नहीं कोई डर नहीं। ओके ठीक है, बंद कर दिया। टॉकबैक ऑफ हो जा। हो गया ना, हो गया टॉकबैक ऑफ। ओके अब मैं यहाँ पर बजा देता हूँ, अपनी स्क्रीन को दिखाता हूँ आपको। हल्का सा साउंड है, चलिए मी वाला है ये, चलिए इतना रहने देते हैं, इतना तो बनता है। ओके ये रेडमी का डिफ़ॉल्ट साउंड है, थोड़ा हल्का सा, इससे कुछ नहीं होने वाला।
ये देखिए, अभी अगर आपको नहीं यकीन हो रहा होगा तो साइटेड व्यक्ति को बुलाइए यार और पूछिए। अब यहाँ पर मैं कुछ चीज़ें आपको प्रैक्टिकल करके दिखा रहा हूँ। ओके, जैसे अभी मैं होम स्क्रीन में हूँ, अभी मैं बिल्कुल भी अपने फ़ोन को नहीं देख रहा हूँ। ओके, बिल्कुल भी। अगर थोड़ा बहुत मान लीजिए मुझे दिखता भी हो तो मैंने इतना दूर रख लिया है ना यार, आपसे झूठ थोड़ी बोलूँगा, है ना। मैं आपको बस यकीन दिलाना चाहता हूँ, नहीं तो आप लोग कमेंट करोगे यार कि फेंकते हो, लेकिन यकीन दिलाना चाहता हूँ, प्रैक्टिकल करके देखिएगा। तो मैं अब क्या खोलूँ, चलिए यूट्यूब खोलता हूँ, ठीक है। यूट्यूब खोलता हूँ और वीडियो कोई सर्च करके और प्ले करके आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। आप थोड़ा सा भी टॉक बैक का आवाज़ नहीं सुनेंगे, नहीं डबल टैप, नहीं कुछ खटखट, कुछ भी नहीं, एक ही बार में खोला। क्लिक कर रहे हैं, हम यूट्यूब खोल रहे हैं अभी। अभी देखिएगा खुलेगा यूट्यूब, खुल जा खुल जा। तो दोस्तों यूट्यूब हमारा अभी खुलेगा, थोड़ा सा वेट कीजिए। यूट्यूब तो दोस्तों ये रहा हमारा यूट्यूब, खुल गया हमारा यूट्यूब। दोस्तों आप दिखा सकते हैं किसी साइटेड व्यक्ति को। ओके, हमारा यूट्यूब खुल चुका है। काफ़ी दूर था दोस्तों, काफ़ी फोल्डर में था, ओके है ना, फोल्डर में था गूगल का, फिर थोड़ा वो करना पड़ता था ऊपर नीचे स्वाइप, तब यूट्यूब खुलता था, ठीक है। अब सर्च पर हम क्लिक करते हैं, तो ये देखिए जैसे ही हमने सर्च किया अभी कीबोर्ड फॉर Xiaomi, एक हमारा कीबोर्ड है वो भी खुल चुका है। ओके, अब दिखाते हैं हम आपको सर्च करके। सर्च करने के बाद तो आपको पता चल ही जाएगा कि भाई यूट्यूब भी कहीं ना कहीं ऐड आएंगे, कुछ अजीब टाइप का कुछ ना कुछ आएगा यार। तो हम फिलहाल सर्च कर लेते हैं किसी चीज़ को। ओके, चलिए सर्च करते हैं। फिलहाल अपना ही चैनल हम सर्च कर लेते हैं, क्या करें कॉपीराइट नहीं तो आ जाएगा। ब्लाइंड मोबाइल नॉलेज। ओके, अभी तक तो आपको लग रहा है कोई दूसरा ही ऐप होगा, लेकिन हम यूट्यूब ही करते हैं। क्लिक करते हैं इस पर, ब्लाइंड मोबाइल नॉलेज आया या नहीं, देखते क्या आया। तो गाइस हेलो नमस्कार, वेलकम इन दिस चैनल। तो आ गया ना, आ गया, बताइएगा। और भाई आज हम लेकर के आ चुके हैं एक वीडियो, पॉज भी करते हैं हम, ज्यादा यूनिक वीडियो। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना भाई, आप तो गूगल असिस्टेंट को यूज करते करते थक ही चुके होंगे, है ना। गूगल असिस्टेंट की तरह ही एक और नया वॉइस असिस्टेंट हम लेकर के आए हैं, जो गूगल की तरह सेम काम करेगा, लेकिन इसमें अलग बात है भाई, इसकी आवाज, इसका अंदाज, सब कुछ अलग है भाई। मुझे तो बहुत ही ज्यादा पसंद आया। तो देखिए हमने पॉज भी कर दिया वीडियो को। ओके, देखा आपने, पॉज भी हमने कर दिया इस वीडियो को, ये देखिए आगे भी कर दिया। अब दूसरा वीडियो हम प्ले करते हैं कोई। ओके, इस चैनल पर हम चले भी गए, ये देखिए और एक वीडियो है, क्लिक करते हैं, ये कौन सा है। देख रहे हैं, बाकी टेक्स्ट के अलावा बाकी जो चीज़ें है पर्टिकुलर कि ये चीज़ होना ही है, उसको हम यहाँ पर कर देते हैं दोस्तों खुद ही। ओके, बाकी टेक्स्ट तो भाई कोई पढ़ के नहीं बता सकता। ओके, तो इस टाइप से आप देख सकते हैं, वीडियो पर हमने क्लिक कर दिया और वीडियो चलना स्टार्ट भी हो गया। ये देखिए, नमस्ते गाइस, क्या आपका भी टीटीएस या टॉक बैक रुक जाता है? देख रहे हैं दोस्तों, आज की वीडियो, इस वीडियो को हम लाइक भी कर देते हैं, कैसे इस प्रॉब्लम को लाइक हो गया। आप साइटेड को दिखाइए ना। सारे विजुअली इंपेयर्ड के साथ यही प्रॉब्लम है। बहुत लोग कहते हैं कि यार मेरा टीटीएस ना रुक जाता है, मेरा टॉक बैक ना रुक जाता है, तो मुझे साइटेड लोगों की मदद लेनी पड़ती है या वेट करना पड़ता है। तो भाई हम क्यों आखिर वेट करें? ओके, तो हमने यूट्यूब चला करके दिखा दिया, और अब हम चलाते हैं फेसबुक। जल्दी जल्दी थोड़ा करते हैं, है ना, आपका टाइम काफ़ी ज़्यादा जाएगा। फेसबुक ओपन करते हैं, ये हुआ हमारा फेसबुक ओपन हो गया। ओके भाई, स्टोरी देख लेना, थोड़ा समझ लेना यार कि फेसबुक ही है। ओके, समझ ही जाएंगे उम्मीद है।
बाकी क्लिक करके देखते हैं हम। टॉकबैक कहीं भी नहीं है, ध्यान दीजिएगा भाई, नहीं तो बाद में। ये देखिए, ये हमारा फेसबुक है। ओके, फेसबुक ओपन हो गया, इस पर स्टोरी है हमारा। ये देखिए फेसबुक है। ओके, अब इस पर हम काम करते हैं, क्रिएट स्टोरी करते हैं। ओके, क्रिएट स्टोरी कहाँ है? क्रिएट स्टोरी करते हैं, ठीक है। देखते हैं क्रिएट स्टोरी कहाँ पे मिलता है हमें। मिल जा, हाँ मिल गया। क्लिक करते हैं स्टार्ट म्यूज़िक स्टोरी पर, देखते हैं म्यूज़िक आता है या नहीं। ओके, देखिए यहाँ पर एक म्यूज़िक आ गया। ओके, ज़्यादा हम नहीं सुनाएंगे, थोड़ा सा हल्का सा बस सुनाया हमने। और क्लिक करते हैं। तो दोस्तों इस टाइप से आपने देखा, देख रहे हैं ये सब गाने आ रहे हैं। तो ये दोस्तों फेसबुक है। हम टॉकबैक ऑफ ऑन करके आपको तुरंत सुना देते हैं फेसबुक है कि नहीं। तो आप भैया कहोगे कि नहीं नहीं है। हो गया ना टॉकबैक ऑन? ओके, हो गया है टॉकबैक ऑन। थोड़ा सा हैंग कर रहा है। ये देखिए टॉकबैक अभी ऑन हुआ है। हैंग काफ़ी ज़्यादा करता है भाई। ये देखिए डन, डन का ऑप्शन आ रहा है। 1 मिनट यार, इतना ज़्यादा हैंग मत कर। हैंगिंग प्रॉब्लम इसमें काफ़ी ज़्यादा है। कलर पिकर यहाँ पर आ रहा है, फेसबुक है ये। बैक आ गए हम, चलो कोई नहीं। फिर बैक आ गए हम। Facebook, color picker, green, button, and list. तो देखिए यहाँ पर फेसबुक है ना? Screen recorder, 12 minutes, 12:20, 12. 1 Stop मिनट। recording. Facebook, done, button. डन है। Double tap to activate. Undo, button. अनडू है, इस पर क्लिक करते हैं। तो फेसबुक है यहाँ पर, आपको पता चल गया। Screen recorder, stop. Color picker, black, button. Color picker, color pick, color picker, color picker. Showing 1 item. मिनट, डन पर मैं क्लिक करता हूँ। Back, button. Screen recorder, stop record. Facebook, sticker overlay tray, but. Caption, doodle overlay. Camera, see more. Save the device. Story settings. Screen record. Facebook, doodle, camera. क्लिक करते हैं, Story settings. Share button. तो हमें शेयर करते हैं। Processing on top. Screen recorder on bottom. ओके, तो शेयर हमने कर दिया। हालांकि आपको टॉकबैक ऑफ करके मैं दिखा देता हूँ। फिर से बैक आता हूँ। Facebook. Talkback off. फिर से टॉकबैक ऑफ हो गया। ओके, तो मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, फिर से टॉकबैक ऑफ है। अब मैं कहाँ पे जाऊँ? अब मैं एक काम करता हूँ, आपको कहाँ पे लेके जाऊँ? चलिए फ़ोन पर लेकर के चलते हैं। ओके, देखते हैं। फ़ोन पर तो आपको बिल्कुल ही पता चलेगा। ओके, सब फ़ोन से अच्छा और क्या हो सकता है। फ़ोन पर लेकर के चलते हैं। फ़ोन पे, यहाँ पर हम क्लिक करते हैं फ़ोन पे और डायल करते हैं एक नंबर जो कि है 198। ओके, देखते हैं कहाँ जाता है। ओके, गलत हो गया शायद। ओके, ये काट रहे हैं हम। ओके, एक नंबर है
तो इस पर क्लिक करके, अच्छा 56789 पर क्लिक करके देखते हैं ना। 56789 का नंबर थोड़ा हो जाए। चला गया ना, चला गया। कट करते हैं, कट भी हो गया। ओके ठीक है, अब देखते हैं 991 क्या स्पीकर भी हमने कर दिया, देख रहे हैं स्पीकर कम या ज्यादा। ऑप्शन पर भी क्लिक करते हैं हम, क्योंकि हमें सब कुछ पता है दोस्तों कि कहाँ पर क्या है। हमने एक्सप्लोर बाय टच करके देखा है, टच करके सब कुछ एक एक बार, इसीलिए हमें पता है, हम बता ले रहे हैं आपको। ओके, नहीं तो हम नहीं बता पाते। क्लिक करते हैं, अब एक दबाते हैं